हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल इंद्राक्षिता व्लॉग्स। आज हम आपको ये ग्रिल्ड क्रीम चीज़ सैंडविच बनाना सिखा रहे हैं, जो आप आसानी से इजीली घर पे सिंपल से स्टेप से आप घर पर बना सकते हैं। अपने बच्चों को खिला सकते हैं, अपनी फैमिली को खिला सकते हैं और इसका लुत्फ उठा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बना है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड हिट लाइक ऑन दैट नोटिफिकेशन बेल फॉर द फर्दर अपडेट्स। एंड सब्सक्राइबर्स के लिए लॉट्स ऑफ लव एंड थैंक यू फॉर योर सपोर्ट। कीप सपोर्टिंग एंड अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट हो तो प्लीज़ डू मेंशन इन द कमेंट बॉक्स। आज हम आपको क्रीम चीज़ सैंडविच बनाना सिखाएंगे, जो बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। जिसके लिए आपको इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। ये हमने ब्रेड लोफ्स ले लिए हैं। आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं। हमने ब्राउन ब्रेड ले लिया, वाइट ब्रेड से भी बना सकते हैं सैंडविच। ये हमने क्रीम चीज़ ले लिया है। यहाँ हमने अपनी वेजिटेबल्स और इंग्रेडिएंट्स ले ली हैं। ये हमने रेड बेल पेपर ले लिया है 2 टीस्पून्स। ये हमने येलो बेल पेपर ले लिया है 2 टीस्पून्स। ये ग्रीन बेल पेपर है, ये भी 2 टीस्पून्स। ये टमेटोज हैं 2 टीस्पून्स। ये 1 टीस्पून अनियन है। सॉल्ट इज टू टेस्ट, आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। ये हमने एक ब्लैक पेपर ले लिया है, यानी काली मिर्च पाउडर। ये हमने छोटा टीस्पून लिया है। और ये हमने धनिया ले लिया है 1 टीस्पून। और यहाँ पे ये हमने बटर ले लिया है, थोड़ा मेल्टेड है, और बाकी हम इसे रूम टेम्परेचर पे थोड़ा मेल्ट हो कर लेंगे। और अब हम इस कंटेनर में क्रीम चीज डाल लेंगे। अब हम इसे स्पून की सहायता से इसे थोड़ा सा मैश कर लेंगे। ये हमने क्रीम चीज को अच्छे से कर लिया है, फाइन। अब हम इसमें अपने सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। रेड बेल पेपर, येलो बेल पेपर, अनियन, ग्रीन बेल पेपर, सॉल्ट, ब्लैक पेपर, टमेटोज, धनिया। और अब इस मिक्सचर को अच्छे से आपस में ब्लेंड कर लेंगे। ये हमारी फिलिंग प्रिपेयर हो गई है। आप इसके अंदर हरी मिर्च डाल सकते हैं। अगर आपको कोई और सब्जी डालनी है, यानी कि खीरा डालना है या कुछ भी डालना है आप इसके अंदर, आप उसे इंक्लूड कर सकते हैं फिलिंग में। अब हम सैंडविच प्रिपेयर करेंगे। हमने ब्राउन ब्रेड ले लिया है। आप इसके कॉर्नर्स कट भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। ये हमने बिना कट करे ही लिए। अच्छे से हम इसे पूरा स्प्रेड करेंगे फिलिंग को। और इसी प्रकार अब हम अपनी बाकी ब्रेड से भी सैंडविच प्रिपेयर कर लेंगे। और तब तक हमने अपना जो ग्रिलिंग पैन है वो यहाँ पर थोड़ा सा हीटअप होने के लिए रख दिया है। ये हीटअप हो रहा है, उसके बाद हम सैंडविचेस को ग्रिल करेंगे। ये हमने सारे अपने सैंडविचेस प्रिपेयर कर लिया है। अब हम उन पे बटरिंग करके उसे ग्रिल करेंगे। इसे आप स्लो और मीडियम गैस पर ही करें, ताकि इसकी जो ग्रिल है वो अच्छे से क्रिस्पी बन पाए और ग्रिल्ड हो पाए।
अब हम इन सैंडविचेस को बस अब ग्रिल करेंगे, उनको टर्न करते रहेंगे टाइम टू टाइम। इसे हमने टर्न कर लिया है, अब इसकी दूसरी साइड ग्रिल हो रही है। ये देख सकते हैं आप कि बिल्कुल एकदम क्रिस्पी और ये बहुत ही गोल्डनिश आ गए हैं, हमारे ग्रिल सैंडविच हो गए हैं। इसी प्रकार आप इसे टर्न करके ग्रिल करके अच्छे से क्रिस्पी बना लें। हमने प्रॉपरली दोनों साइड से इसे ग्रिल कर लिया। आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा डिलीशियस और क्रिस्पी लग रहे हैं। अब हम इसे सर्व करेंगे कट करके। ये हमने बना लिए हैं, सर्व कर लिए हैं। इसे हमने हाफ में कट कर लिया था। आप देख सकते हैं हमने इन्हें इस प्रकार सर्व किया है केचप के साथ। आप इसकी फिलिंग देख सकते हैं कितना डिलीशियस लग रहे हैं और ये बहुत ही स्वादिष्ट और ये बहुत ही हेल्दी है क्योंकि इसमें सारी वेजिटेबल्स हैं। आप इसे ज़रूर बनाएं और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।